ट्रेन लेके आ गया हूँ, जल्दी से उठ जाइए। अरे पिंटू, तुम इतना देर से क्या कर रहे थे जो इतना देर से आए? कुछ नहीं पापा, तुम जल्दी से ट्रेन में बैठ जाओ। पापा, मैं ट्रेन लेके आ गया हूँ, जल्दी से उठ जाओ। अरे मिंकू जल्दी चल, घर जाके मुझे समोसा खाना है। उड़ी बाबा घसिया, मुझे भी ट्रेन से जाना है। हाँ हाँ पापा, तुम्हें भी ले चलता हूँ, लेकिन उससे पहले तो तुम लोग बताओ, तुम लोगों को पैसे चाहिए या अपना मम्मी का प्यार? जो लोग मम्मा से प्यार करते हो लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में आई लव यू मम्मा लिख देना। पापा तुम भी